ये हमारी देसी मुर्गी है, इसको हमने 29 तारीख को अंडे पे बिठाया था। आज इसमें देखते हैं कितने बच्चे निकाल चुकी है। 1 2 3 4 5 6 7 बच्चे निकाल चुका और आधे अंडे अभी और चटके हुए हैं। इनमें ही बच्चा है, देखो ये देखो, ध्यान से दिखाता हूँ मैं। इसमें ही बच्चा है, ये चटका हुआ। कल बच्चे 6-7 निकले थे, आज पूरे निकल गए। 16 अंडे रखा था जिसमें से एक अंडा ख़राब था, बाकी पूरे 15 बच्चे निकले।